अवारान की तहसील जाओ में महकमा तालीम की बदइंतजामी का एक और अफसोसनाक पहलू सामने आया है। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल शिंदी में सूरत-ए-हाल इस कदर खराब है कि तलबा को ये तक मालूम नहीं कि इनके हेडमास्टर कौन है। स्कूल की वीडियो में वाज़िह तौर पर दिखाया जा सकता है कि बरसों से इदारे में तालीमी माहौल न होने के बराबर है। तलबा का कहना है कि कई असातिज़ा तवील अरसे से स्कूल नहीं आ रहे, जबकि क्लस्टर बजट से आने वाली स्टेशनरी और दीगर सामान भी कभी इनके हाथ तक नहीं पहुंचा। मकामी अफराद और वालिदैन ने इसे महज इंतजामी गफलत नहीं बल्कि पूरे निज़ाम की नाकामी करार दिया है। इनका कहना है कि ये कोई प्राइमरी नहीं बल्कि हाई स्कूल है, जहां सैकड़ों बच्चों का मुस्तकबिल दांव पर लगा हुआ है। शहरियों ने महकमा तालीम की आला हुकाम से अपील की है कि ऐसे गैर हाजिर और लापरवाह असातिज़ा के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, क्योंकि खामोशी मजीद नस्लों को अंधेरे में धकेलने के मुतरादिफ है। रकनी फ्रूट बाजार में रोजाना सैकड़ों शहरी ताज़ा फल और सब्जी खरीदने आते हैं और ये बाजार आवाम की रोजमर्रा जरूरियात पूरी करने में अहम किरदार अदा करता है। यहाँ ज्यादातर फल और सब्जियां पंजाब की बड़ी मंडियों से आती हैं। ताहम हालिया तबाहकुन सैलाब के बायस पंजाब की सब्जी और फ्रूट मंडियां बुरी तरह मुतासिर हुई हैं और कई जगहों पर पानी खड़ा होने से तरसील का निजाम मुतासिर हो गया है। इस सूरत हाल के नतीजे में रकनी फ्रूट बाजार में अशिया की किल्लत पैदा हो गई है और कीमतों में भी नुमाया इजाफा देखने को मिल रहा है। महंगाई और कमी के बायस खरीदार और दुकानदार दोनों परेशान हैं। शहरियों का कहना है कि हालात बेहतर होने के बाद ही रोजमर्रा जिंदगी मामूल पर आ सकेगी। तुरबा शहर में नौजवानों की जानिब से मोटरसाइकिलों पर वन व्हीलिंग के खतरनाक करतब मामूल बन गए हैं। खास तौर पर शाम के औकात ये जानलेवा खेल सरेआम जारी रहता है। अवामी हलकों ने इस सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है और इंतजामिया की खामोशी पर सवालात उठाए हैं। शहरियों के मुताबिक वन व्हीलिंग न सिर्फ नौजवानों की जान के लिए खतरा है बल्कि अवाम लोगों के लिए भी वबाल जान बन चुकी है। शहरियों ने SSP केट से फौरी कार्रवाई का मुतालबा करते हुए खबरदार किया है कि बर वक्त एक्शन न लिया गया तो कोई बड़ा सानिहा पेश आ सकता है। बलूचिस्तान हुकूमत ने कलात के किसानों के लिए अहम कदम उठाते हुए करोड़ों रुपए की लागत से कोल्ड स्टोरेज बनाने का मंसूबा शुरू किया है। इस मंसूबे का मकसद फलों और सब्जियों को महफूज रखना है ताकि किसान अपनी मेहनत की कमाई जाया होने से बचा सके। कोल्ड स्टोरेज के क्याम से किसान अपनी फसल को बेहतर वक्त पर मार्केट में फरोख्त कर सकेंगे और अच्छी कीमत हासिल करेंगे। इसके साथ साथ ये मंसूबा सैकड़ों मजदूरों को रोजगार फराहम करेगा, जिससे मुकामी मईशत को भी फायदा होगा। किसानों ने हुकूमत के इस इकदाम को खुशाइंद करा दिया है और कहा है कि इससे उनका पुराना मसला हल हो गया है, जबकि इलाके में खुशहाली आएगी। जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल खारान में एक पुरवकार और रूपरूर महफिल मिलाद मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत प्रिंसिपल शाह फैसल ने की। महफिल का आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ। तलबा ने अकीदत व एहतराम के साथ नात कलाम और सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तकरीर पेश की। असातिज़ा, तलबा और मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए प्रिंसिपल शाह फैसल और अमीन आज़ाद ने कहा कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअल्लिम इंसानियत बना कर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुव्वत, मोहब्बत और भाई का पैगाम दिया और बुराई व गुमराही से रोका। मुकर्रिम ने कहा कि अगर हम सीरत तैयबा को अपनी अमली जिंदगी में अपनाएं तो दुनिया व आखिरत में कामयाबी यकीनी है। तकरीब के आखिर में तलबा में इनामात तकसीम किए गए और दुआ के साथ बाबरकत महफिल इख्तिताम पजीर हुई। चमन शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ब्लैक टॉप सड़कों की तामीर और मुरम्मत का सिलसिला जारी है। किली महमूदाबाद और शहर के दरमियान 10 किलोमीटर तवील दो रोया सड़क पर काम तेजी से किया जा रहा है। मुतल्लिका हकाम के मुताबिक मंसूबे का मकसद शहरियों को बेहतर सफरी सहूलत फराहम करना और ट्रैफिक के दबाव को कम करना है। मकामी अफराद ने तरक्याती कामों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए हुकूमत के इकदाम को सराहा है। शहरियों का कहना है कि इस सड़क पर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल और जुडिशल कम्प्लेक्स भी वाक़या है, जिसके बायस इमरजेंसी की सूरत में मरीजों को अस्पताल ले जाने मुश्किलात पेश आती थी। मंसूबे की तकमील के बाद ये मसाइल हल हो जाएंगे और साथ ही इलाके में मुआशी सरगर्मियों को भी फरोग मिलेगा। नुश्की ऑल बलुस्तान हाजी अमानुल्लाह जमालुद्दीन डीसी कप फुटबॉल टूर्नामेंट में सनसनीखेज मुकाबले जारी हैं। स्टेडियम में हजारों शायकीन की मौजूदगी में दो अहम मैच खेले गए। पहले मैच में यूथ DFA नोश्की और सरियाब रेड कोयटा की टीम में आमने सामने हुई। शानदार खेल का मुजाहरा करते हुए यूथ DFA नोश्की ने 2 के मुकाबले में 4 गोल से कामयाबी हासिल कर ली। दूसरे मैच में फतेह रेगिस्तान क्लब बराबचा ने मुजफ्फर जमाली क्लब उस्ता को 0 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त दे दी। खेल न सिर्फ तफरीह का जरिया है बल्कि अमन और भाईचारे की
فروغ کے لیے بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ شائقین نے دونوں میچوں میں کھلاڑیوں کی ہمت اور مہارت کو بھرپور داد دی۔ ٹورنامنٹ کے اگلے مقابلوں کے لیے عوام میں جوش و خروش میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔